इतने सारे लोगों के डीएम्स आते हैं और कॉल भी, तो प्लीज अब से कॉल नहीं सिर्फ डीएम करो, क्योंकि मैं सबकी कॉल पिक नहीं कर पाता। तो हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर और मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से एक पीसी बिल्ड करने का चैलेंज लिया हूँ। तो आज है मेरा डे 18। तो हमारा फर्स्ट क्लाइंट को यहाँ पे अपना इंस्टाग्राम सिनेमैटिक रील एडिट करवाना था, और दूसरे क्लाइंट को अपनी शॉप के लिए एक एड रील एडिट करवानी थी, और तीसरे क्लाइंट को अपना एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री वीडियो एडिट करवाना था, और चौथे क्लाइंट को अपना एक मेकअप आर्ट का वीडियो एडिट करवाना था। तो इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग हुए पूरे 2200 रुपए। अगर आपको भी जानना है कि क्लाइंट्स कैसे लाते हैं तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट्स, और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ गाइड्स भेज दूंगा। और हाँ, फॉलो करके कमेंट करना वरना ऑटोमेशन वर्क